नमस्कार मी काहीला सापळे आपण पाहत आहात द पॅन्थर टाइम्स उल्हासनगर शहरामधील ज्वलंत मुद्दा म्हणजे धोकादायक इमारती होय गेल्या दशकभरात उल्हासनगर शहरातील अनेक इमारती ह्या पडल्या ढासळल्या ज्यामध्ये शेकडो लोकं मृत्यूमुखी पडले अनेक लोक बेघर झालेत सत्ता पक्ष असो किंवा विरोधी पक्ष असो आजपर्यंत कुठल्याही प्रकारची याबद्दल कारवाई केली गेली नाही आहे आणि याबद्दल या, या मुद्द्याबद्दल कुठलाही निष्कर्ष काढला गेलेला नाही महाविकास आघाडी असो किंवा मागच्या वेळेस बी जे पी सरकार असो कोणत्याही सरकारने या इमारतींच्याबद्दल धोकादायक इमारतींच्याबद्दल कुठलाही ठोस निर्णय न घेतल्यामुळे आजपर्यंत हा मुद्दा आहे तसाच आहे लवकरच महानगरपालिकेच्या निवडणूक ह्या तोंडावर आल्या असल्यामुळे सर्वच राजकीय पक्षांनी जनतेसमोर येण्याची सुरुवात केलेली <laughs> आहे उल्हासनगर शहरातील अनेक नेते मंडळींनी पालकमंत्र्यापासून ते गृहनिर्माण मंत्री यांच्या भेटीगाठी घेऊन अनेक आश्वासनांची खैरात उल्हासनगर शहरातील जनतेला वाटली परंतु निष्कर्ष हा आजपर्यंत शून्य पार्टीने आज, आज उल्हासनगर शहरामध्ये महानगरपालिकेच्या मुख्यालयासमोर धरणे आंदोलन याचे आयोजन केले होते ज्यामध्ये उल्हासनगर शहरातील नगरसेवक माजी नगरसेवक महिला पदाधिकारी आणि कार्यकर्ते यांचा मोठ्या प्रमाणात उपस्थिती होती यहाँ पे उपस्थित सभी भारतीय जनता पार्टी के हमारे कार्यकर्ता हमारी कार्यकर्ती बहनें तथा हमारी भारतीय जनता पार्टी हमारे नेता राज्यामध्ये बीजेपीची सत्ता गेल्यापासून आजपर्यंत महाविकास आघाडीचे नेते मंडळी आणि मंत्र्यांच्या विरोधात आग ओकणारे आणि आरोप करणारे ब्रँड नेते किरीट सोमाय यांची उपस्थिती ही प्रमुख होती चंते रहो, चंते रहो। त्यांनी नेहमीच्या शैलीमध्ये महाविकास आघाडीच्या विरोधात आग ओकली आणि त्यांनी सांगितले की सदर हे सरकार, है, खो रहा है, सरकार है। ये चे ये जे आहे खंडणी खोर आहे आणि लुटारू सरकार आहे हे जनतेसाठी काही करू इच्छित नाही त्यांची मानसिकताच नाहीये राम रामाणी जो जातो मंजूर आहे परंतु या उद्धव ठाकरे नवटंकी एका बाजूला लगेच एक नेता जातोय अयोध्याला तर दुसरा मंत्रीला मुख्यमंत्री अयोध्याला आणि त्याच वेळी त्याच रामाचा भक्त हनुमान चालीसा म्हणणाराला राजद्र म्हणून जेलमध्ये टाकतात दादांनी दा आपल्या प्रश्नाचं उत्तर दिलं एक उद्धव ठाकरे एक आपल्या प्रश्नाचं स्पष्ट उत्तर दिलं रामाचं दर्शन घेण्यासाठी मग तो अयोध्या असतो की आपलं उल्हासनगर तर राम मंदिर सगळ्यांना दर्शन घेण्याचा अधिकार आहे सर राहिली गोष्ट की मुख्यमंत्री स्वधा एका बाजूला आदित्य ठाकरेला अयोध्याला रामाचं दर्शन घेण्यासाठी पाठवतात दुसऱ्या बाजूला भव्य राम मंदिर होत आहेत तर त्याचा श्रेय घेण्याचा प्रयत्न करतात बाबरी मस्जिदवर मी भगवा झेंडा फडकवला होता आणि त्याच वेळेला वना वाराणसीला ज्ञानवापी मस्जिद मंदिर मस्जिद आहे तर त्यावेळेला उद्धव ठाकरे दोर दोरात त्यांचा प्रवक्ता बोलला म्हणजे उद्धव ठाकरे बोलले तर हे महाशय आता मुख्यमंत्रीपदासाठी ज्यांनी वडिलांचं हिंदुत्व गहाण ठेवलं हे मुख्यमंत्री जे आहेत पूर्ण संपूर्ण हिरवे झालेले आहेत यंत्राकडून रामाचं नाव म्हणजे वाह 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 सर दरम्यान या धरणा आंदोलनाच्या वेळेस मोल्हासनगर शहरातील माजी नगरसेवक आणि नेते मंडळी यांची जोरदार भाषणा झाली ज्यामध्ये त्यांनी महाविकास आघाडीच्या सरकारच्या विरोधात अनेक घोषणाबाजी आणि आक्रोश व्यक्त केला पुरे सिस्टम में गड़बड़ियां उनको उजागर किया तो उनके ऊपर उनकी गाड़ियों पर पत्थरबाजी ये कैसी सरकार है सरकार लोगों के लिए होनी चाहिए लोगों के भले के लिए होनी चाहिए अपने स्वार्थ के लिए नहीं होनी चाहिए मेरी बुराई अगर कोई करता है एक कहावत है की निंदा नियर राखिए वाले व्यक्ति को साथ में रखो गिरीट भाई जी अगर आपकी निंदा करते हैं आप उनको साथ में रखो न की पत्थरबाजी करो अगर आपकी निंदा होगी तो आपको समझ आएगी आप जानेंगे कि आपके अंदर क्या गलतिया क्या गलतियां हैं क्या क्या गड़बड़ियां हैं अगर आप वाहे जी का खालसा वाहेगुरू फतेह आज हमें बीजेपी के सभी कार्यकर्ता थ्रू पूरे उल्लासनगर शहरवासियों को बुलाया गया इस धरना आंदोलन में ये आंदोलन एक मानवता को मुख रखते हुए पूरे उल्लासनगर में रखा गया है ये जो हमारे शहर में बिल्डिंगों का रीडेवलपमेंट करने के लिए सरकार से मांग की जा रही है ये मांग जायज़ है ये मांग मानवता के लिए है पूरे उल्लासनगर के लिए है हम सभी मुखी हमारे साथी सरदार भागू सिंह महेंद्र सिंह हम बीजेपी के इस मांग का समर्थन करते हैं और सरकार से निवेदन करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की जो मांग है उसे पूरा जल्दी से जल्दी पूरा की जाए वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु फतेह धरना आंदोलना बदल आमदार कुमार एलनी यांनी माध्यमांशी बोलताना सांगितले की गेले कित्येक गे वर्ष झालं धोकादायक इमारतींच्या बद्दल ते राज्य शासनांना पत्र व्यवहार करत आहेत परंतु कुठल्याही प्रकारची याबद्दल कारवाई केली जात नाही त्यामुळे त्यांचा राज्य सरकारची इच्छाशक्ती नाही हा ही गोष्ट स्पष्ट झाली आहे शहर के हित केली जो शहर की माग आहे की धोकादायक बिल्डिंग रिडेव्हलपमेंट पॉलिसी दी जाए जो काफी समय मांग आहे शहर आए दिन तब भी मैंने दो महीने चार महीने में कोई बिल्डिंग का स्लेब गिर रहा है कोई बिल्डिंग गिर रही है या आदमी लोग गुजर जाते हैं उनके लिए बचाव के लिए हम लोग आज ये धरना आंदोलन कर रहे हैं आज आने वाले मार्च में जो मार्च में अधिवेशन में मैंने एल डाला था वहां पे बालक मंत्री ने स्वयं मुझे आश्वासन दिया था कि एक हफ्ते के अंदर मैं आप लोग को रीडेवलपमेंट की पॉलिसी दूंगा ठीक है एक हफ्ते के बाद में पंद्रह दिन पंद्रह दिन की जगह पे एक महीना आज डेढ़ महीना हो चुके हैं आने वाले समय में मानसून आ रही है मानसून में कोई भी बिल्डिंग आज यहाँ पे उल्लासनगर में तीन बिल्डिंग के आस पास धोखादायक बिल्डिंग है कभी बिल्डिंग गिर सकती है आज हेवी मानसून होने के कारण या अस्थिक होने के कारण या रेती की खराबी के होने के कारण या बिल्डिंग कड़ाई के कारण मैं सरकार से सिर्फ ये मांग कर रहा हूँ कि हमें ये रीडेवलपमेंट की पॉलिसी दी जाए आज मुझे मालूम है ये सरकार के पास रीडेवलपमेंट की पॉलिसी आज ये मेरे हिसाब से रेडी भी पड़ी हुई है लेकिन क्यों नहीं इंट्रोड्यूस कर रहे हैं आज हमें चाहिए कि भले क्रेडिट भी वो लोग ले हमें क्रेडिट भी नहीं चाहिए हमें सिर्फ ये चाहिए कि हमारे शहर का जो बेचारे फ्लैट में रह रहे हैं उनको रिडेवलपमेंट की पॉलिसी दे उनको सुखी करे यहाँ के भाई बहन सीनियर सिटीजन बच्चे बेचारे रात को सोते भी नहीं है सोचते हमारी कभी बिल्डिंग गिर तो नहीं जाएगी कभी हमारा स्लेब का पोर्शन गिर तो नहीं जाएगा वाक्य सुनते हैं कि पांच नंबर में एक स्लेब का पोर्शन गिर गया या एक नंबर में स्लेब का पोर्शन गिरने से पांच लोग गुजर चुके यहाँ पे नेता लोग आते हैं जो भी गुजर जाते हैं उनको पॉलिसी डिक्लेयर करते हैं कि जो जो गुजर जाए उनको हम पांच लाख रुपया मुआवजा देंगे आज तक किसी एक को भी पांच लाख रुपया तो नहीं मिला लेकिन हमें पैसे से ज्यादा तो इम्पोर्टेंट है उनकी जान जान माल बचेगी तो ही हम उल्लास नगर वासी नेता लोग या कारपोरेटर सभी लोग उनके लिए हैं मैं शहरवासियों को अपील करता हूं कि ये आज हमारे जो आंदोलन है एक दिन का है अगर 10 दिन के अंदर सरकार ने हमें ये रीडेवलपमेंट की पॉलिसी ना दी तो हम भारतीय जनता पार्टी बेमुद्दत भूख हड़ताल पे बैठेंगे आंदोलन छेड़ेंगे हमारे नेता लोग आज किरीत भाई आए हैं बड़े बड़े नेता और भी आएंगे लेकिन ये आंदोलन जब तक हमें रीडेवलपमेंट की पॉलिसी नहीं देता है तब तक ये हमारा आंदोलन जारी रहेगा धन्यवाद जय हिंद जय भारत यावेळेस शहरातील बी जे पीचे नगरसेवक डॉक्टर नाथानी यांनी महाविकास आघाडीच्या विरोधात इतका आक्रोश व्यक्त केला की ते माननीय राज्यपालापासून ते माननीय राष्ट्रपती यांच्या दालनापर्यंत पोचले आणि इतका आक्रोश त्यांनी व्यक्त केला की जसं काय उद्याच्या उद्या ते सरकार पाडूनच दमकेणार आहे आज हमने भारतीय जनता पार्टी की तरफ से धरणा आंदोलन किया है धोकादायक बिल्डिंग के लिए आज ये महाराष्ट्र सरकार जो महाविकास अपने आप को कहती है है मुझे शर्म आती महाविकास आघाड़ी पे बोलते हैं शर्म आती है, है, है। दिग्गज कहते हैं अपने आप को शिवसेना राष्ट्रवादी और कांग्रेस डुबा दिया पूरे भारत में पूरा नाम खराब कर दिया हमारे महाराष्ट्र का अरे पूरी महाराष्ट्र चलाने चले हो तुम तो एक उलास नगर नहीं जला सकते हो तो क्या हमारा सा चलाओगे एक उलास नगर में हमारे आमदार पिछले पांच साल से उसके पहले पांच साल से बिल्डिंग के लिए की मांग कर रहे हैं ये मांग नहीं दे सकते हो इधर मौतें हो रही है तुम मौतों के सौदागर मुझे समझ में नहीं आता है तुमको कैसी सरकार चलाने का आदेश दिया गया है मैं तो स, स, मैं राष्ट्रपति से और यहाँ के गवर्नर से मांग करूंगा ये महाराष्ट्र की सरकार को डिजॉल्व किया जाए आज ही तत्कालीन शाम को साढ़े छह बजे जैसा हमारा धरना पूरा होगा और डिजॉल्व होनी चाहिए ये देश की नहीं महाराष्ट्र के हर नागरिक की जीत होगी और उल्लासनगर की जीत होगी हम दाग लोग बहुत बहुत पीड़ित है काफी सालों से यहाँ पे बहुत धोखादायक बिल्डिंग गिरी है मौतें हुई है यहाँ के पालक मंत्री आते हैं आश्वासन देते हैं रात को दो दो बजे बिल्डिंगे गिर जाती है नींदों में लोग मर जाते हैं पालक मंत्री आते हैं रात को आते हैं और खुद बयान देके जाते हैं मैं खुद कल मीटिंग बुलाऊंगा आयुक्त जी मेरे दालन में आइए आमदार जी मेरे दालन में आइए जितने भी पदाधिकारी आइए मेरे दालन में आइए कितने चक्कर लगाएंगे चप्पल हमारे टूट गए हमारे जूते सड़ गए मगर अभी तक कुछ नहीं हुआ कब होगा आखिर पूरा शहर छोड़ते जा रहे आखिर क्या शहर को खंडर करना था खंडर तो था हमने बिसाया में हम आए थे। हमने अपना विकास किया हमने खुद बनाया अपना शहर मगर एक बन कोई बिल्डरों ने बना दी हम मर गए तो इन लोगों को शर्म आनी चाहिए इतनी बार खाली आते हैं आते हैं आश्वासन देते हैं कुछ नहीं होता है अधिवेशन में भी हमारे आमदार जो है बेचारे अपोजिशन में होते हुए भी चिल्लाते रहते हैं कि बिल्डिंग का कुछ किया जाए किया जाए पुनर्विकास किया जाए रिडेवलपमेंट किया जाए हमको रिहेबिलेशन दिया जाए हमको देते हैं जो तो सिर्फ खाली मौत ही, मौत मौत ही आखिर कब तक एक बार मुझे लगता है कोई न कोई इनका बड़ा कोई गिर जाएगा मर जाएगा मौत के अंदर आएगा तब यह सरकार जागेगी मगर मुझे मालूम है ये सरकार ने है कब नहीं जागने वाली है अच्छा धरना आंदोलन प्रकार से उल्हासनगर मा उल्हासनगर पोलीस प्रशासनातर्फे कडक बंदोबस्त ठेवण्यात आले होता कारण की किरीट सोमय्या आणि महाविकास आघाडीतील शिवसेना यांचे प्रेमसंबंध हे जग जाहीर आहेत आणि त्यामध्येच उल्हासनगरमधील प्रदीप रामचंदानी आणि शिवसेना यांचे प्रेम सर्वांना माहीत आहे